ਮੈਂ ਤੋਂ ਆਏ ਹਾਂ ਤੋ ਮੱਥਾ ਟੇਕਾ ਹਾਂਜੀ ਮੱਥਾ ਟੇਕਿਆ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਅਬਚਲ ਨਗਰੀ ਨਦੇੜ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਲੱਗਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੀ ਅਪਾਰ ਅਪਾਰ ਕਿਰਪਾ ਆ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਗਾਗਰ ਦੀ ਜਦੋਂ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਜਾਂਦੇ ਆ ਨਾਲ ਜਾਈਦਾ ਆ ਵਾਪਸ ਆਈਦਾ ਆ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਭਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ ਇਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਦਰ ਤੋਂ ਭਰੀਆਂ ਝੋਲੀਆਂ ਭਰ ਭਰ ਕੇ ਲਿਜਾਓ ਅਤੇ ਦਿਨ ਰਾਤ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਜਪੋ ਆਪਣਾ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਸਭ ਕੁਛ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਹੀ ਹੈ ਉਹਦੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਦਾਤਾਂ ਦਾ ਲੱਖ ਲੱਖ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪਰਿਵਾਰ 'ਤੇ ਮਿਹਰ ਭਰਿਆ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ ਆ ਸਿੱਖੀ ਨਾਲ ਜੋੜਿਆ ਆ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਇੰਗਲੈਂਡ 'ਚ ਆਪ ਲਗਾਤਾਰ ਯਹਾਂ ਪਰ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣੇ ਆਤੇ ਹੈ ਦੋ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਤਿੰਨ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਇੱਧਰ ਨਾਮਦੇਵ ਜੀ ਦੇ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਨਾਨਕ ਝੀਰਾ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਲੋਕਲ ਇੱਥੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਹਨ 10-12 ਉਹ ਵੀ ਉੱਥੇ ਹਰੇਕ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਨਮਸਕਾਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੀ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਅਪਾਰ ਅਪਾਰ ਕਿਰਪਾ ਆ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਉਹ ਆਪਣੀ ਕਿਰਪਾ ਰੱਖਣਾ ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਯੋਗ ਪਰ ਉਹ ਕਰਨ ਕਰਾਉਣ ਵਾਲੇ ਮਾਲਕ ਆਪ ਹੈ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਹੋ ਗਏ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਮਹਾਰਾਜ ਸੰਤ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਕੋਈ ਥਕੇਵਾਂ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣੇ ਦੀ ਕੋਈ ਤੰਗੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਦਰਸ਼ਨ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦੇ ਮਿਲਦੇ ਆ ਹੋਰ ਕੀ ਚਾਹੀਦਾ ਝੋਲੀਆਂ ਭਰੀਆਂ ਪਈਆਂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਸਭਨਾਂ ਦੀ ਇੱਛਾ ਪੂਰੀ ਕਰੇ ਜੋ ਇਹ ਦਰ 'ਤੇ ਆਵੇ ਜੀ ਖਾਲਸਾ ਸੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਰਹਿਤਾ ਹੈ ਮਨ ਮੇ ਕਿ ਮੱਥਾ ਤਵੀ ਤੋਂ ਆਏ ਹਾਂ ਜੀ ਉਸਨੇ ਉਹ ਆਪੇ ਬੁਲਾ ਲਿੱਤਾ ਜੀ ਆਪੇ ਬੁਲਾ ਲਿੱਤਾ ਹਮ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਜੀ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਭੰਡਾਰੇ ਆ ਇੱਥੇ ਦਿਨ 24 ਘੰਟੇ ਭੰਡਾਰੇ ਚੱਲਦੇ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਤੰਗੀ ਨਹੀਂ ਤੰਗੀ ਨਹੀਂ ਜੀ ਰਹਿਣੇ ਲਈ ਲੁਧਿਆਣਾ ਤੋਂ ਆਇਆ ਜੀ ਸਰ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਆਏ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਆਏ ਆ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਮਿਲਿਆ ਇੱਥੋਂ ਸਾਨੂੰ ਅਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰਨ ਆਏ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇੰਨਾ ਕੁਛ ਮਿਲਿਆ ਜੋ ਅੰਦਰ ਅਸੀਂ ਮਨੋਕਾਮਨਾ ਆਪਣੀਆਂ ਰੱਖੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਮਨੋਕਾਮਨਾ ਜਾਂਦਿਆਂ ਸਰ ਪੂਰੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਮਨ ਮੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਵੀ ਰਹਿਤਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਰਹਿੰਦਾ ਜੀ ਹੁਣ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਆਉਂਦੇ ਇਹੀ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਸੀਗਾ ਜਦਕਿ 36 ਘੰਟੇ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਸੀ ਐਸੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਟਾਈਮ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚੀਏ ਅਤੇ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਦਰਸ਼ਨ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੀਏ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਦਾ ਸਮਾਂ ਔਰ ਗਾਗਰ ਦੀ ਸੇਵਾ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲੀ ਅਰਦਾਸ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਕੇ ਹਟੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਜੀ ਜਾ ਰਹੇ ਕੀ ਕਹਿੰਗੇ ਸਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਦਾਰੇ ਦਿੱਤੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੇ ਇਹ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸੁਭਾਗ ਮਿਲਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਹਾਂ ਦਰਸ਼ਨ ਮਿਲੇ ਹੈਗੇ ਕਰ ਮੈਂ ਲੁਧਿਆਣਾ ਪੰਜਾਬ ਸੇ ਆਇਆ ਸੁਬਹ ਸੁਬਹ ਕਾ ਵਕਤ ਹੈ ਔਰ ਐਸੇ ਮੇਂ ਆਪ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਲੁਧਿਆਣਾ ਸੇ ਯਾ ਨਦੇੜ ਸਾਹਿਬ ਪਹੁੰਚੇ ਹੈ ਮਨ ਮੇਂ ਰਹਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੱਥਾ ਟੇਕ ਕੇ ਆਏ ਜਬ ਹਫਤੇ ਕੀ ਛੁੱਟੀਆਂ ਆਤੀ ਹੈ ਦਿਲ ਕਰਤਾ ਹੈ ਨੰਦੇੜ ਸਾਹਿਬ ਜਾਇਆ ਜਾਏ ਬਹੁਤ ਹੀ ਭਾਗਿਆਸ਼ਾਲੀ ਹੈ ਯਹਾਂ ਪੇ ਆਨੇ ਕਾ ਹਮੇਂ ਸੌਭਾਗਿਆ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁਆ ਹੈ ਤੋ ਯਹਾਂ ਪੇ ਆ ਕੇ ਬਹੁਤ ਮਨ ਲਗਤਾ ਹੈ ਘਰ ਜਾਣੇ ਕਾ ਬਿਲਕੁਲ ਮਨ ਨਹੀਂ ਕਰਤਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਰਹਤਾ ਹੈ ਫਿਰ ਬਿਲਕੁਲ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਰਹਤਾ ਹੈ ਜੀ हरमेल सिंह है जी हरमेल जी कहाँ से आप आए हो चंडीगढ़ से जी चंडीगढ़ से आए हैं हाँ। मन में कितना उत्साह आपके बहुत बढ़िया लगता जी आके अच्छे मन नूं रहिंदा जी पर साल दो साल बाद जब भी टाइम लगता ही जरूर आ जाते जी बाजी नहीं बहुत है एक कहा जाता है गुरु महाराज के दर पे आने पर कि 60 साल की आयु से पहले जो हाँ जी हाँ मेरी चाहिए मैं पहले भी आ लिया बाकी हूँ मेरी सर्टिफिकेट होगी मैं रिटायर होया हूँ इस बार के हूँ मैं दोबारा फिर आया बाकी मन करे फिर दोबारा आऊंगे मनोकामना पूरी होती है हाँ जी हाँ जो मांगते हो पूरी है जी सब वाहेगुरु की कृपा जी मेरा नाम जी कुलवंत सिंह जी कुलवंत जी इंतजार रहता है मन में कि माथा टेक के आए तख्त श्री हजूर साहिब बहुत बढ़िया लग्या जी ते बेशक उम्र बंदे दा कोई मिनट दा नहीं पता लगता अद्ध दे विचकार मूं लगदी आ ते पर पहली बार दर्शन दा मौका मिलिया जी हजूर साहिब ਬਾਕੀ ਸਾਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਚੁੱਕਿਆ ਅਤੇ ਇੱਕੀ ਵਾਰ ਸਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਸੇ ਮੈਂਬਰ ਆਪਣੇ ਅਸੀਂ ਜਥੇਬੰਦੀ 'ਚ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ 'ਚ ਮੈਂ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਭਾਰਤੀ ਕਿਸਾਨ ਡਕਾਉਂਦਾ ਤਾ ਬੇਸ਼ੱਕ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਲਜੇਵੇਂ ਹਾਂ ਪਰ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ ਜੀ ਅਤੇ ਅਸੀਂ 6 ਮੈਂਬਰ ਪਧੌੜ ਤੋਂ ਆਏ ਜੀ ਬਰਨਾਲਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਤੋਂ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ ਜੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ 60 ਸਾਲ ਕੀ ਆਯੂ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਜੋ ਹੈ ਯਹਾਂ ਪਰ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣਾ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਹਾ ਤਾ ਹਾਂ ਜੀ ਹਾਂ ਜੀ ਹਾਂ ਜੀ ਹਾਂ ਉਸੇ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖ ਕੇ ਵੀ ਜੋ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਬਚਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਗਾਉਣ ਦੀ ਖਾਤਰ ਜੀ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ ਜੀ ਹਮਾਰੀ ਤਰਫ ਤੇ ਹਮ ਤੋ ਪੂਰੀ ਗੌਰ ਸੇ ਉਨਕੇ ਵਚਨੋਂ ਕੋ ਪੂਰਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਜੋ ਆਪ ਸੇ ਆ ਜੋ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਚਨ ਕੇ ਹਮ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਉਹ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਾ ਉਹਨਕੇ ਮਾਰਗ ਪਰ ਹਮ ਚਲੇਂਗੇ ਹਮ ਕਿਸੀ ਜਾਤ ਪਾਤ ਦਾ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੈਸੇ ਗੁਰੂ ਨੇ ਬਿਠਾਇਆ ਤਾਂ ਨਾ ਕੋਈ ਹਿੰਦੂ ਹੈ ਨਾ ਕੋਈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ ਨਾ ਈਸਾਈ ਹੈ ਸਭੀ ਇਨਸਾਨ ਹੈ ਇਨਸਾਨ ਕੋ ਇਨਸਾਨ ਬਣ ਕੇ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਏ ਕੋਈ ਊਚ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕੋਈ ਨੀਚ ਨਹੀਂ ਹੈ
स्वर्ण कौर। कहाँ से आप आए हैं? पेवे से, पेवे से हरियाणा से। हरियाणा से आप आए हैं, मन में कितना उत्साह रहता है? गुरु महाराज ने जो वचन कहे हैं उनको पूरा किया जा रहा है आप लोगों की तरफ से? हाँ जी, हाँ जी। क्या कहेंगे यहाँ आए मत्था टेका आप लोगों ने? हाँ जी, बहुत अच्छा लगा। हाँ जी, हम हरियाणा से आए हैं पेवा से, तो हमें बहुत अच्छा लगा कि असी गुरु के दर्शन किए इतने आके। पहले भी एक बारी आए सी, हुण दूसरी बारी आए हैं। महाराज साडिया बहुत इच्छावां पूरियां करदे ने। हाँ जी, परिवार सुख शांति? हाँ जी, सुख शांति, सब ठीक ठाक वधिया। फिरोजपुर पंजाब तो आए। कैसा लग रहा है मतलब यहाँ? बहुत बहुत आनंदमयी है, बहुत ज़्यादा वधिया लग रहा है। अमृत वेले का टाइम है और जिस तरीके से घाघर लेकर आए हैं, इंतजार रहता है मन में कि ये जो पल है ये देखे जाएं? बहुत। हाँ जी, ऐसे रहता है कि अब आए हैं तो अभी देख कर जाएंगे, अभी दर्शन कर जाएंगे। तो पहली बार आए या इससे पहले भी आप? इससे भी पहले आए थे एक बार, लेकिन हम सेकंड टाइम आए हैं। अच्छा लग रहा है? हाँ जी। क्या कहेंगे बेटा? बहुत अच्छा लग रहा है, सुकून मिल रहा है, बहुत ज़्यादा शांति रूनू बहुत मिल रही है। आप पहली बार आए हैं इससे पहले? नहीं, इससे पहले भी आए हैं, दूसरी बार आए हैं। कितने साल पहले? 7 साल पहले। अमृत वेले के समय आप पहुँचे हैं, तो क्या कहेंगे इस मौके पर? आपने माथा टेका? बहुत अच्छा लग रहा है इतने आके समय, और ऐसी किस्मत वाले हैं कि इतने सानू आने का मौका मिले। पहली बार आए हैं? पहली बार आए हैं। मन में इच्छा थी कि मतलब? बहुत ज़्यादा, मतलब देखते ही आंखों में आंसू आ गए थे, ऐसा प्यार था। बस भगवान इसी परमात्मा इसी तरह कृपा बनाई रखी सारे थे, और सानू दोबारा आने का मौका मिले थे, असं फिर असं गुरु जी के दर्शन कर सके। अच्छा लगा, बाबा जी ने हमें मौका दिया और लिखते अपनी संगत को जहाँ आए, ठीक है ना, उन्होंने तो बहुत बहुत शुक्रिया, हमें बुलाया उन्होंने दोबारा जहाँ पर, हम सेकंड टाइम आए हैं जहाँ, बहुत अच्छा लगा। लेकिन जिस तरीके से घाघर लेकर आते हैं वो जन्नत है एक तरह की, वो वहाँ बहुत मज़ा आता है, मन को ना शांति मिलती है जहाँ आकर। मैं बलवीर सिंह, पंजाब से फिरोजपुर से चंगाली कदीम के रहने वाला हूँ। कैसा लग रहा है घाघर वाला जो जिस तरीके से घाघर पानी लेकर आए हैं? बहुत अच्छा लगा जी, बाबा जी के साथ आए हैं, आके मन को बहुत तंदुरुस्ती मिली है। जी करता कि जिन्ने दिन इतने रहिए जी, रोजाना संगत के साथ आइए, तो रोजाना संगत के नाल जाप करते जाइए जी, बहुत वधिया मन नूं बहुत संतुष्टि मिलती जी। पहली बार आए? इससे पहले भी आए? नहीं, पहली बार आए जी। जो यहाँ के रेखा प्रबंधन और कैसा लग रहा? बहुत सुंदर लग रहा जी। हाँ जी, जैसे पंजाब में गुरुद्वारे में है वैसे ही इत्थे है, देख रेख बहुत अच्छी है, बहुत अच्छा प्रबंध किया हुआ जी, सारा रहन का भी, जो लंगर पानी का भी, सारा बहुत अच्छा सुंदर लग रहा है जी। मन में इच्छा रहती है कि यहाँ के माथा एक बार? हाँ जी, हाँ जी, मन में बहुत इच्छा रहती है, जिवें गुरु गोबिंद सिंह ने वचन किए कि 60 साल तक गुरु जी डीकते ने आपदे सिंह नूं, जी करता है कि छेती तो छेती, जल्दी तो जल्दी गांह भी अगे जिवें समा निकले आया जावे गुरु घर जी। साहब तो बहुत वधिया लग रही है। सुबह जिस तरीके से घाघर लेकर आए, हाँ, कभी सोचा था पहले कि ये देखा जाए? मतलब नहीं आए तो मन तो है था ना अभी, हाँ असं आऊंगे दर्शन करूंगी, जो मन च है तो ही आगे लगा। मतलब बहुत वधिया से मन को शांति, मन को शांति। गुरु महाराज का एक वो भी है कि 60 साल की एज तक वो तो है गया ही। हाँ, 60 साल तो भी, हाँ भी चलो दर्शन तो करने थे ना, मन चाहेगा तो भी आऊंगे सी, चल फिर हुक्म होगा फिर आऊंगे। पहली बार आए? पहली बार आए। पढ़ती हैगी अकाल अकैडमी स्कूल सिक्खी वाले च, छुट्टियां होंगे होंगे सी, पहला भी इच्छा सी आने की, तो हम फिर छुट्टियां हो गई तो आए बाबा जी के दर ते। बहुत सुकून मिल रहा, बहुत ज्यादा सेवा करके ना बहुत ज्यादा महसूस हो रहा है, बहुत सोचा था कि यहाँ पर आना है। हाँ जी, हाँ सोचा सी, पहला महीना का पहला जानी स्कीम बनी सी, कैंसल हो गई सी, बच्चे फिर पढ़ता सी करके, बच्चे पढ़ते सी करके, आ हुण भी महाराज दुबारे सद्दे फिर आवांगे, बहुत जी करदा। गुरु महाराज का संदेश है जीवन बस मुकाला, महाराज सच्चे पातशाह आई कृपा बनाई रखे, बस सेवा सेवा बख्शी रखे, सेवा करी जावां, सेवा करना चाहना, समाज सेवा करनी चाहना। अच्छा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है। घर वाली सेवा देखी? बिल्कुल बिल्कुल, जाना होना जी अज, जानी कि मैं छड़ के गया हाँ उतो वापस मुड़ आया सीगा,
दरबार साहब फिर अपना बाणी पढ़ी दी है, सुनी दी है, पढ़ी दी है, ते बहुत वधिया। बठिंडा से कैसा लग रहा? बहुत अच्छा लगे, फिल्म बहुत वधिया। गागर की हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, बहुत उधर भी गदा गए सके, ते इधर भी बहुत वधिया लगे। मन में इच्छा होती है कि जिस तरीके से ये सब चीजें हो रही है, मन में शांति मिलती है? हाँ जी, हाँ जी, बहुत ज्यादा। मतलब आप भी उधर भी ऐसा ही है, गुरुद्वारा साहब जाने डेली 4 बजे उठते हैं, तो इधर भी बहुत अच्छा, मुश्किल नहीं लगा, बहुत वधिया लग रहा है। अमृत वेले समय वाहेगुरु की खालसा, वाहेगुरु की फतेह, असि धन्यवाद हो गए गुरु घर आके, साडी सब दी मन दी कामना पूरी करे परमात्मा, सब दी परमात्मा कामना पूरी करे। धन्यवाद धन्यवाद सच्चे पातशाह, सानू चढ़दियां कला च रखी, सारियां मन दियां कामना पूरियां करन। वाहेगुरु की खालसा, वाहेगुरु की फतेह। सिंह जी, निर्मल जी, कहाँ से आप आए हैं? मोहाली जिला विलेज मोटे मजर। कैसा लग रहा है यहाँ? बहुत बढ़िया लग रहा है। पहले भी आए हैं? नहीं यार, वैसे फैमिली के साथ पहली बार आई है। दागर की सेवा जो? हाँ, बहुत बहुत बढ़िया लगी। अमृत मिलने का समय है? हाँ जी, हाँ बिल्कुल। गुरु महाराज के जो संदेश है वो अपने जीवन में उतारने की भी कोशिश करते हैं? बिल्कुल जी, क्योंकि 60 साल की, कहा था कि 60 साल की एज में यहाँ पर वो कहीं ना कहीं अपने जो संगत है उसकी वो ढूंढते रहते हैं कि वो आए यहाँ पर। बिल्कुल जी, एक बार जरूर आना चाहिए। कहाँ से आए आप? आप साडा गाँव हैगा डेरा मीर मियाँ। कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है। सुबह सुबह अमृत वेले के? हाँ, अमृत वेले बहुत वधिया दर्शन हुए ने बाबा जी दे, बहुत वधिया लग्या सानू। क्या कहेंगे? ठीक है, बहुत वधिया लग्या। असीं फतेहगढ़ साहिब दे नेड़े आए हां जी, बहुत अच्छा लग्या देख के, दर्शन पा के महाराज दे।